दोस्तों ये है AWPL का च्यवनप्राश जो आपकी इम्यूनिटी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाते हैं। इसमें 40+ आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ मिला है जो सर्दी खांसी और कमजोरी को नेचुरल तरीके से ठीक करने का काम करता है। अगर आप इसे रोज़ 1 चम्मच लेते हैं तो आपकी स्टेमिना को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बूस्ट करता है, आपकी पाचन क्रिया को मजबूत बनाता है, आपकी भूख को बढ़ाता है, साथ ही साथ आपके बहुत सारे जो बीमारियाँ उनको ठीक करने का काम करता है। तो आप ज़रूर इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय AWPL, जय आयुर्वेद।